अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हो आप सब। अच्छा, ये हमारे पास एक डीवीआर है। इसके अंदर रिकॉर्डिंग का इशू आ रहा है, यानी ये डीवीआर जो हार्ड डिस्क को पिक नहीं कर रहा। इसके अंदर एक कंटिन्यूसली एक टी टी का ऑप्शन आ रहा है, अलार्म का ऑप्शन आ रहा है। तो आपने एक दफ़ा इसको हार्ड डिस्क को उतारने के बाद हार्ड डिस्क आपने दोबारा लगानी है। अगर हार्ड डिस्क चल जाती है तो ठीक है, वरना आपको हार्ड डिस्क चेंज करनी होगी। ये भी हमने इसकी हार्ड डिस्क को उतारने के बाद दोबारा लगाया है। आपने इसकी सेटिंग ओपन करनी है। सेटिंग ओपन करने के बाद आपने यहाँ का अपना पैटर्न कोड लगाने के बाद आपने चेक करना है कि आपकी हार्ड डिस्क डीवीआर ने उठाई या नहीं उठाई। ये हार्ड डिस्क इसने उठा ली है। यहाँ से आप हार्ड डिस्क की प्रॉपर्टीज़ वगैरह भी चेक कर सकते हैं कि आया कि हार्ड डिस्क ठीक है या नहीं ठीक है। देखिए अभी इसमें सारे ऑप्शन ओके ओके हैं, मतलब ये हार्ड डिस्क बिल्कुल A1 ओके है। इसका स्टेटस ओके शो कर रहा है, नहीं तो यहाँ एरर का ऑप्शन आ रहा था, फिर आपको हार्ड डिस्क चेंज करनी पड़ती है। अभी इसका बैकअप चल रहा है, ये देखें इसका बैकअप। हार्ड डिस्क चेंज करने के बाद आपका इशू सॉल्व हो जाएगा।